गेस्टिमेट्स का मतलब होता है कि आप प्रॉब्लम को छोटे छोटे पीसेज में ब्रेक डाउन करो और सारे कंपोनेंट को आप सॉल्व करो और फिर उसका आंसर आप बताओ। जरूरी नहीं होता गेस्टिमेट्स में कि आप एकदम करेक्ट आंसर ही बताओ। अगर किसी क्वेश्चंस का आंसर 2500 है एग्जैक्ट आंसर, तो आप 2700, 2800, 29 और 3000 भी बता सकते हो। ज़रूरी ये होता है कि आप अपने अप्रोच को इंटरव्यूअर के सामने रखो कि कैसे आपकी थिंकिंग है, आप किस डायरेक्शन में सोच रहे हो। नंबर्स कैन डिफर बट 10 टाइम्स और समथिंग नहीं होना चाहिए। जिस मोमेंट पे आप क्वेश्चन देखते हो, आप सबसे पहले उसको समझो, ब्रेक डाउन करो, फिर इंटरव्यूअर से बताओ कि आपने क्या फ्रेमवर्क, क्या स्ट्रेटजी है, फिर उसके अकॉर्डिंगली आप आगे बढ़ो।